हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। तो कैसे हैं आप? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनो और आप देख रहे हैं एएस ब्लॉग। तो आज सुबह सुबह मेरा बाइक ख़राब हो जाता है, मैं सीधा लेके जाता हूँ अपना सर्विस सेंटर में। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा बाइक का रिपेयरिंग स्टार्ट हो चुका है। जब मैंने दिखाया अपने बाइक को तो पता चला कि इसका क्रैंक ही टूट चुका है। फिर भैया ने ओपन किया, ओपन करने के बाद मैंने कुछ वीडियो रिकॉर्ड किया, जैसे कि आप स्क्रीन पे मेरे देख सकते हैं। काफ़ी मशक्क़त के बाद मेरा बाइक का फेयरिंग खुल तो नहीं रहा था, लेकिन ज़बरदस्ती कैसे कैसे करके खोले, क्योंकि इसमें नट जो था वो नट फंस चुका था। तो उन्होंने निकाला फिर इंजन निकालने के बाद मुझे बताया कि इसमें ऐसा ऐसा है, तो अब कल आइए। तो फिर मैं कल जाऊँगा, कल के ब्लॉग में आपको दिखाऊंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ। बाय।